हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं वन प्लस मोबाइल में फ़ोन पर बात करने पर जब स्पीकर ऑन करते हैं तो इधर से आवाज़ नहीं जाती है, तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर फ़ोन ऐप को खोजना है जिससे फ़ोन लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऐप आ चुका है, इस ऐप पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। ऐसा करने से आपका कोई नंबर डिलीट नहीं होगा। तो अब आना है बैक और अब यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलेगा परमिशन का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। अब यहाँ पर आपको चेक करना है, जो परमिशन अलाउ नहीं रहेगी उस परमिशन को अलाउ करना है। जैसे कि यहाँ पर नॉट अलाउ लिखा है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है, तो हम इन पर क्लिक करते हैं। अब ऊपर अलाउ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं और बैक आते हैं। तो देखिए परमिशन अलाउ हो गया। इस तरह से चेक करके सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद अब बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे, तो देखिए जो फ़ोन का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ सेकंड तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही फिर से क्लिक कर देंगे तो फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा और जो भी प्रॉब्लम रहेगी सब ठीक हो जाएगी। तो इस तरह से ही कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।